So now continue the chapter of breathing in humans we are considering, right? Breathing and respiration, exchange of gases. Already we have finished with the exchange of gases, है ना? कल हमने जो complete किया topic वो ये समझाता है कि हमारे अंदर जो है respiration, मतलब हमने उन्हें air लिया and how it is going to the through diffusion, how it is going to the circulatory system and to the various body organs and how the carbon dioxide is collected back into the lungs, right? But when we collect the oxygen, हमने कल एक simple दो words में बोला कि partial pressure oxygen का जो है वो atmosphere का ज्यादा है और lungs का कम है, pulmonary partial pressure कम है ना, जिसकी वजह से that makes an entry inside. Similarly, carbon dioxide की case में क्या होता है, partial pressure of the lungs that is more as compared to that of the air, so it exits out. सिर्फ इतना, ठीक है? That is across the partial pressure the things are working with the respect to the with respect to this our respiratory system, ठीक है? तो यहाँ पे इसी को continue कर रहे हैं हम कि how this makes an entry, what actually helps in the entry of this oxygen and then exit of the carbon dioxide, ठीक है? अब इसी को हमने continue करना है. So this is the next, that is the processes involved in the processes of respiration. The process which is involved in respiration. After this, we have the terminology. Terminology तब हमें समझ आएगी अगर हमें inhalation, exhalation खुद पता होगा होता कैसे है और क्या है, ठीक है? उसके बाद हमारी terminology शुरू होती. Terminology that also has several of, I guess 7 to 8 या शायद ज़्यादा ही आपकी terms हैं उसमें, ठीक है? Book में दी हुई हैं. वो टर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है? टर्मिनोलॉजी इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है. ऑल दोस टर्म्स दे डू कम इन एवरी एग्जाम यू विल बी सिटिंग आफ्टर दिस, ठीक है? व्हेन यू आर डन विद दिस चैप्टर, इसके बाद आप जिस भी एग्जाम में बैठेंगे, आपका टेस्ट है, एग्जाम है, रिविजन टेस्ट है, मतलब जो जो भी चीज है, वहां से उस टॉपिक में से क्वेश्चन पक्का आना ही आना. दैट इज टर्मिनोलॉजी एंड दैट इज वेरी डिफिकल्ट टू क्रैम ऑल्सो, राइट? दैट इज वाई इट इज ऑलवेज देयर इन ऑल द एग्जाम्स. Coming to the processes of respiration, there are two processes that which leads to the respiration or breathing actually, that is inhalation and exhalation. Inhalation first, that is also called as inspiration. Inhalation, that is also called as inspiration, and exhalation also called as expiration. So we first start with inhalation. How inhalation takes place? For this to understand, I'm just making a rough sketch again, that of the lungs. This was the bronchi leading to the inside. From here arises the lungs. So main yahan pe ek rough sketch mein aapko ye show kar rahi hu. That is after this there were the lungs, theek hai? So this is, let's say, the cross section of the lung, right? Done. Ye isi tarah banao aap. Humne wohi wala same diagram mein nahi continue karna hai, itna wo मतलब कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर ऑफ द लंग एंड द ब्रोंकाई ब्रोंकियोल्स नहीं शो करने. दिस इज ओनली टू अंडरस्टैंड द कंसेप्ट ऑफ इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन. ओके, डिफरेंट नहीं है, सिर्फ उसका रिप्रेजेंटेशन डिफरेंट होता है, ठीक है? लंग्स का स्ट्रक्चर वही रहेगा जो हमने सबसे पहला स्टार्टिंग किया, एल्वियोलाई का भी वही रहेगा. ये सिर्फ आप डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन देते हो, ठीक है? ओके, नाउ द नेक्स्ट इज बिलो दिस लंग्स देयर आर डायफ्राम्स, है ना? So there is diaphragm, that is a muscular band just beneath it. That is the one which is actually helping in the inhalation and exhalation. So this is the diaphragm. Around the lungs, we have also made one structure. What was that? Rib cage, the ribs, right? So don't make the ribs on both the sides, right? That is understood. It will be present on either of the sides. So lungs ke along aap logon ne ye rib cage ka is tarah cross section bana dena hai. Theek hai, baatein aap band karenge please. Mask kahan hai aap dono ke? सांस बेटा बाकियों को भी आती है ना, लगा लो, थोड़ा नेजल से थोड़ा डाउन करके लगा लो, बट लगा लो. हाँ जी, मेड दिस डन.
further is the for this inhalation now the first step that is done by the muscles ठीक है तो muscles होती हैं वो यहाँ पे सबसे पहला काम करती हैं मैंने आपको जब ये lung structure समझाया था respiratory system समझाया था साथ में इसको हमने correlate किया था with the bones also that is our skeletal system can you name the frontal bone just ahead or in front of these lungs sternum what is the bone which is at the back vertebral column what is surrounding it rib cage ठीक है the ribs right now here is sternum जो है that is movable your vertebral column that is not movable ठीक है जब आप सांस लेते हैं let's say this is the width of your body ठीक है ये width है इस तरह से अब उस width में यहाँ पे तो backbone है ठीक है पीछे sternum आ गए जब आप inhale करते हैं तो chest cavity enlarge हो जाता है तो chest cavity enlarge होने में sternum की movement भी आएगी सब कहने का मतलब क्या है कि अगर ये vertebral column है और उसके सामने दो lungs हैं है ना लंग्स के साथ यहाँ पे अटैच है आपको सिर्फ समझना पड़ेगा हाइपोथेटिकली थोड़ा सा दिस इज हैविंग द रिब केज अराउंड इट द रिब केज दैट इज कवरिंग द साइड्स लंग्स बिटवीन है ये वर्टिब्रल कॉलम है मेरा हैंड ठीक है यहाँ पे लंग्स हैं दोनों तरफ रिब केज साइड में आ गई और फ्रंट में क्या है दैट इज द स्टर्नम ठीक है अब स्टर्नम की भी मसल्स अटैच्ड है लंग्स के साथ रिब्स की भी मसल्स अटैच्ड है उनके लंग्स के साथ जो दोनों तरफ से उसकी एक्सपैंड करेंगी कैविटी को ठीक है व्हेन यू इनहेल इन तो कैविटी क्या है बाहर की तरफ ड्यूड आउट होगी ना कैसे होगी जब उसकी मसल्स बाहर की तरफ खींचेंगी तो स्टर्नल मसल्स अलोंग विद द रिब कोस्टल मसल्स जिसको हम बोलते हैं ठीक है ये दोनों मसल्स इकट्ठी बाहर की तरफ आएंगी और चेस्ट कैविटी को विड्थ में बढ़ाएंगी ठीक है लेंथ में बढ़ाने के लिए चेस्ट कैविटी अब फिर से यही वाला हमारा वर्टिब्रल कॉलम है यहाँ पे लंग्स और ये रिब के सारा स्ट्रक्चर नीचे क्या है डायफ्राम डायफ्राम ने लोअर डाउन होना है जिससे क्या होगा पहले हमारा चेस्ट कैविटी अगर इतना था अब ये डायफ्राम के लोअर डाउन होने पे हल्का सा ही लोअर डाउन होता है बहुत ज्यादा नहीं तो जब भी वो लोअर डाउन हुआ तो वहां पे उसका साइज लेंथ वाइज बढ़ गया ठीक है सो डायफ्राम इज ऑल्सो द मस्कुलर बैंड सो द मसल्स आर बेसिकली हेल्पिंग इन आफ्टर देयर स्ट्रेचिंग द मसल्स आर हेल्पिंग इन एक्सपेंडिंग द चेस्ट कैविटी व्हेन देयर विल बी मोर रूम फॉर द न्यू एयर टू बी एडेड मोर रूम मीन्स ज्यादा स्पेस जब कवर हो जाएगी सॉरी ज्यादा स्पेस जब क्रिएट हो जाएगी ठीक है फॉर द मोर एयर टू बी एडेड यानी आप सांस लेते हैं कई बार आप इनहेल करते हो जैसे अभी नॉर्मल आप इनहेलेशन कर रहे हो सब लोग कई बार आप बहुत थके होते हैं तो बहुत ज्यादा एक लंबा सा सांस लेते हैं है ना फोर्सफुल इनहेलेशन राइट दैट इज द कैपेसिटी ऑफ आर लंग्स ओनली दैट वी कैन होल्ड दैट मच ऑफ द एयर इसलिए हम ले पाते हैं है ना ऐसा तो है नहीं जब आप इनहेल करते हो साथ ही खांसी करने शुरू कर देते हैं है ना कफिंग क्यों होता है जब हमारा बहुत ज्यादा एयर बहुत एक्स्ट्रा एयर अंदर चला जाता है तो वो कफनेस मतलब थोड़ी शुरू हो जाती है जिससे वो साथ ही बाहर भी आ जाता है ठीक है तो इनहेलेशन वो वाला जिसको आप रिलैक्स करने के लिए लेते हो ठीक है कई बार थके हैं तो एक लंबा सा सांस लेते हैं क्योंकि हमारे अंदर डेफिशिएंसी होनी शुरू हो जाती है ऑक्सीजन की एंड वी फील फ्लो दैट वी शुड हैव द वी गेट दैट सिग्नल फ्रॉम द ब्रेन टू हैव अ यू कैन से लेंथन्ड अप इनहेलेशन ठीक है तो ये है सारा स्ट्रक्चर हमारी लंग्स का सराउंडिंग समझ आ गई सराउंडिंग में रिब्स के साथ कौन जुड़े हैं उनके रिब केज वाले मसल्स दैट आर द कोस्टल मसल्स फ्रंट साइड पे भी यहाँ पे जुड़ी है मसल्स ये फ्रंट है एक तरह से ठीक है मैं आपको दिखा नहीं सकती यहाँ पे बट इट इज फ्रॉम द फ्रंटल साइड दीज आर द स्टर्नल मसल्स द मसल्स अटैच टू द स्टर्नम ठीक है इकट्ठे इनको दोनों को इंटरकोस्टल मसल्स भी बोलते हैं इंटरकोस्टल मसल्स This is the diaphragm. So this is diaphragm. Diaphragm. This is the rib cage. The lungs. The muscles. Which muscles? Together all called as intercostal muscles. ठीक है? Rib muscles and the sternum muscles. Along with the diaphragm muscle. Okay, diaphragm in itself is a muscular band. Now, the changes which are taking place here. हमेशा चलना ये against the pressure gradient ही है. अगर आप pressure gradient को miss कर देंगे, ये सारी चीजें लिख भी रहे हो, आपका सीधा ही half credit खत्म हो जाएगा. और अगर कोई बहुत ही rigid checker आ जाते हैं, तो वो क्या करते हैं? आपका usually यहाँ पे full credit wrong कर देते हैं.
क्यों? क्योंकि आपने प्रेशर ग्रेडियंट जिसकी मदद से एक्चुअली रेस्पिरेशन चल रहा है वो चीज ही नहीं मेंशन करी, तो इट इज जीरो ऑन। ठीक है, चलो। सो फर्स्ट है हमारे पास द डायफ्रेम्स एक्शन। व्हाट इज द डायफ्रेम्स एक्शन? डायफ्रेम लोअर्स डाउन, डायफ्रेम लोअर्स डाउन, और वी से इट गेट्स कॉन्ट्रैक्टेड, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा, खिंच जाएगा, छोटा हो जाएगा। छोटा होता है तो वो डाउन हो जाएगा। हाँ जी, वो मैं अभी करती हूँ, अभी आएगा। हाँ जी, डायफ्रेम लोअर्स डाउन, दिस वाज द नॉर्मल डायफ्रेम, नाउ इट हैज लोअर्ड डाउन। ठीक है, ये इस तरह से आपने एरोस के साथ शो भी कर देना डायग्राम में। डायफ्रेम लोअर्स डाउन एंड व्हेन इट लोअर्स डाउन इट बिकम्स स्ट्रेट लाइक दिस। ठीक है, इस तरह से ये थोड़ा रफली स्ट्रेट बन जाएगा आफ्टर लोअरिंग डाउन। सो एरोस के साथ आप शो कर देना बीच में, मेक दीज एरोस दैट इट इज लोअरिंग डाउन टू इंक्रीज द चेस्ट कैविटी लेंथ वाइज। डन। ठीक है, जो न्यू हमारा फीचर बन रहा है उसको आप डॉटेड शो कर सकते हो ताकि ये पता चले कि दिस हैज बीन अ टेम्परेरी चेंज। डॉटेड बना देना। ठीक है, लोअरिंग डाउन के बाद की जो लाइन है, पहले डायफ्रेम आपने डोम शेप बनाया, उसके बाद जहां वो लोअर डाउन हो गया उसको डॉटेड शो कर दो। ठीक है, ऐसे ही हमारे रिब केज मसल्स जो हैं, इंटरकोस्टल मसल्स, ऑल दोज इंटरकोस्टल मसल्स, राइट डाउन, इंटरकोस्टल मसल्स ऑल्सो कॉन्ट्रैक्ट्स और स्ट्रेचेस, ये भी कॉन्ट्रैक्ट कर गई, स्ट्रेच हो गई, जिसकी वजह से क्या होगा, बाहर आएंगी। ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट्स और स्ट्रेचेस, स्ट्रेचेस, स्ट्रेच करेंगी तो ये भी बाहर की तरफ आ जाएंगी। सो एरोज यहाँ पे भी बाहर, ये बाहर की तरफ, इसको खींच के इस तरफ ऐसे एरो शो कर दो, दैट इज द रिब केज इज लिफ्टेड अप। अब इंटरकोस्टल मसल्स का भी लिख सकते हैं, साथ में लिख सकते हैं, इसको सेकंड पॉइंट बना दो, ये थर्ड पॉइंट कर दो। इंटरकोस्टल मसल्स बाद में बनेंगी जब रिब केज हमारा लिफ्ट अप हो जाएगा। सो रिब केज इज लिफ्टेड अप। ठीक है, मेक दिस एज द सेकंड पॉइंट, रिब केज इज लिफ्टेड अप, देन द थर्ड पॉइंट इंटरकोस्टल मसल्स गेट स्ट्रेच्ड। ठीक है, तो अभी ये जो लंग कैविटी हमारी कहां तक आ जाएगी, ये डॉटेड यहां पे शो कर दो। ठीक है, पहले लाइन कौन सी थी, ये वाली, पहले ये वाली लाइन थी, है ना। अब क्या हुआ, ये बाहर की तरफ स्ट्रेच हो गया, अब ये चेस्ट कैविटी बढ़ गया। अब डॉटेड से डॉटेड देखो, पहले कितना था, यहां से यहां तक लंग कैपेसिटी ये था, अब ये बढ़ गया, है ना, इनहेलेशन में इधर से भी बढ़ गया। इट हैज इंक्रीज्ड बोथ लेंथ वाइज एज वेल एज विड्थ वाइज। ठीक है, स्टर्नम ने भी हमारी चेस्ट कैविटी को बाहर की तरफ प्रोट्रूड आउट कर देना है, दैट इज व्हेन वी इनहेल इन। अब इनहेल करके देखो, यू विल फील दैट इज द चेस्ट कैविटी गोज आउट, है ना, दैट इज, इट इज बल्जिंग आउट, राइट। सो दैट इज द इनहेलेशन। डन। नाउ आफ्टर दिस, जब हम डॉटेड से डॉटेड चेंजेस आ गई हमारी, मीन्स द चेस्ट कैविटी हैज इंक्रीज्ड। डन। सो राइट डाउन फोर्थ जी पॉइंट, ये मैं बोल रही हूँ, ये सेकंड बना लो, रिब केज इज लिफ्टेड अप, पहले रिब केज लिफ्ट हो रहा है तो उससे मसल्स जो है वो बाहर की तरफ आ रही। ठीक है, पहले रिब केज लिफ्ट होगा तो मसल्स बाहर की तरफ आएंगे। सो देन इज चेस्ट कैविटी इंक्रीजेस बोथ लेंथ वाइज एज वेल एज विड्थ वाइज। ठीक है, चेस्ट कैविटी इंक्रीजेस लेंथ वाइज as well as width wise. हाँ, पीछे वाली साइड पे तो नहीं होगा ना कुछ, पीछे तो वर्टिकल कॉलम है, इमूवेबल। एन जी क्या कह रहे हो? हाँ, तो वही ना, इकट्ठे ही बोल दिया ना, स्टर्नम वाली साइड भी अरेंज हो जाएगी, स्टर्नम के साथ ही रिब केज है ना, वो तो ही तो आगे आएगा, ऐसे स्टर्नम आगे आया साथ ही उसके रिब केजेस भी आगे आगे। ठीक है, जैसे यहां तक लंग है और यहाँ इतना सा स्पेस बढ़ेगा, ज्यादा नहीं होता बट थोड़ा सा स्पेस बढ़ता है, यू कैन फील द स्पेस कैविटी विच इज इंक्रीजिंग व्हेन यू इनहेल, है ना। तो
तो थोड़ा सा ही लंग कैविटी बढ़ेगा। हाँ जी ठीक है डन। नेक्स्ट इज चेस्ट कैविटी इंक्रीज हो गया, अब इसके बाद क्या होगा? एयर अंदर बाद में आएगी, पहले प्रेशर ग्रेडियंट सेट हो जाएगा। प्रेशर ग्रेडियंट कैसे सेट हुआ? जब तक हमारी कैविटी इतनी सी थी तब तक एयर जितनी भी उसके अंदर प्रेजेंट थी है ना, उसके ऊपर प्रेशर कम पड़ रहा था या ज्यादा इन कंपेरिजन टू जब ये एक्सपैंड कर गई। अब देखो एक छोटा बॉक्स है हमारे पास, यहाँ बेलून है ठीक है, उसके अंदर हमने एयर फिल करी राइट, हमने कुछ मेजर करके एयर फिल करी उसके अंदर, कंप्रेस करके जो भी मेजर करके। छोटा बेलून है, उसकी वॉल्स पास पास थी, हमने एयर फिल कर दिया। द सेम क्वांटिटी वी पुट इट इन द अदर बेलून विच इज हैविंग द मोर स्पेस। बेलून इन्फ्लेट ज्यादा हो सकता है लेकिन उतनी ही एयर मैंने दूसरे में डाल, तो ज्यादा फटने के चांसेस, पहले फटने के चांसेस किसके होंगे? छोटे वाले के। क्यों? क्योंकि उसकी ऑलरेडी जगह थोड़ी थी और वो बहुत प्रेशर एग्जर्ट कर रहा है उन वॉल्स के ऊपर है ना, उतनी ही एयर जब मैंने ज्यादा वाली जगह में डाल दिया तो वहां प्रेशर तो कम हो गया, वहां प्रेशर कम हो गया ना, जब वॉल ज्यादा दूर हो सकती हैं, एक्सपेंडेबल हो सकती हैं, जगह ज्यादा बन सकती है, एयर उतनी ही वहां पे कम प्रेशर डाले। सो द प्रेशर इन साइड फॉर इनहेलेशन, किसका प्रेशर अब यहाँ पे हम लेंगे, क्योंकि इनहेल कर रहे हैं तो हम पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन की कल ही बात करें, यहाँ पे आप कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन दोनों की बात नहीं करोगे। कल एक्सचेंज ऑफ गैसेस में हम दोनों लिखे थे ना, याद है जो मैंने यहाँ लंग्स का सेक्शन बनाया था उसे मैंने दोनों लिखे थे, पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड है ना। पर यहाँ पे आप ये नहीं लिखोगे, यहाँ पे सिर्फ एक चीज, क्योंकि इनहेलेशन है तो सिर्फ ऑक्सीजन, एक्सहेलेशन होगा तो सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरे को कुछ नहीं देखना, समझ गए? ठीक है, अब यहाँ पे क्या हुआ, पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन क्या होगा जब ये एक्सपैंड हो गया, क्योंकि आप एक्सपेंशन के बाद का पॉइंट लिख रहे हो। अब पार्शियल प्रेशर क्या हो जाएगा, विल डिक्रीज और इंक्रीज और रिमेन सेम? डिक्रीज, यस। सो द पार्शियल प्रेशर दैट इज द पल्मोनरी पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन विद इन द लंग्स, पल्मोनरी पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन विद इन द लंग्स, पल्मोनरी लिखना है तो लिख दो, वैसे नहीं भी लिखोगे तो लंग्स को आप स्पेसिफाई कर ही रहे हो। पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन विद इन द लंग्स डिक्रीजेस। नाउ व्हेन दिस डिक्रीजेस, जब ये पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का डिक्रीज हो गया तो क्या हुआ, द पल्मोनरी पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन इज लेस और मोर देन द एटमोस्फेरिक? लेस है ना, कम पड़ गया ना, पहले बहुत ज्यादा प्रेशर एग्जर्ट कर रहा था, अब ये कम प्रेशर एग्जर्ट कर रहा है। सो दिस इज लेस than the atmospheric partial pressure of oxygen। आप books में देखोगे तो ये कला A और कला P भी नहीं लिखा होता, यहाँ पे pulmonary के लिए PUL ऐसे लिखा होगा और atmospheric के लिए ADM ऐसे लिखा होगा, that is also correct, okay? If you signify A and P somewhere, you have to mention it in the theory also, ठीक है बच्चे, ये याद रखना, bio में शॉर्ट फॉर्म्स यूज करना गलत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी हम भी शॉर्ट फॉर्म्स में बहुत कुछ लिखते हैं, बट जब भी आपने आंसर में फर्स्ट टाइम शुरू करना है, इफ यू आर राइटिंग लाइक दिस पार्शियल प्रेशर, कल मैंने शुरू किया था ना इस तरह से आंसर, एक तरह से मैंने कल डिस्क्रिप्शन शुरू की थी, तो मैंने आपको कल इनकी एक्सपेंशन बता दी थी ठीक है। पर आप जब करोगे, आपने कोई एक आंसर लिखना है ना, पूरे चैप्टर के हार्डली दो क्वेश्चन आ जाएंगे, एक आ जाएगा है ना, जब आपने ये चीज मेंशन करनी है फॉर द फर्स्ट टाइम, यू आर गिविंग इट टू द एग्जामिनर, यू हैव टू फर्स्ट टाइम ऑलवेज राइट इट इन फुल। कैसे? पेपर में, बोर्ड में भी याद रखना, नहीं तो नंबर कटते हैं। आप पूरा लिखोगे एटमॉस्फेरिक पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन, ये इस तरह लिखा, एटमॉस्फेरिक के ब्रैकेट में यहाँ पे लिख दो ATM डॉट जो आप यूज करने वाले हो, पार्शियल प्रेशर की ब्रैकेट में लिखो स्मॉल पी एंड ओ टू, यहाँ इकट्ठे यहाँ पे पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन के लिए PO2, ये बेटर ठीक है। सपोज आप आंसर समझा रहे हो और आपको एक्सचेंज ऑफ गैसेस ही क्वेश्चन आ जाता है, तो वहां पे आप आंसर समझा रहे हो, वहां पे आपने क्या किया, फर्स्ट आपने यही मेंशन किया दैट द एटमोस्फेरिक पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन इज कंपैरेटिवली लेस इन द लंग्स, वहां पे आप एक बार ये ऐसा पूरा लिख दिया, उसके बाद आप पूरे में इस तरह से लिख सकते हो
ठीक है, ऐसे नहीं ऐसे, एटीएम लिखा ना आपने तो एटीएम डॉट, ठीक है ऐसे, समझ गए बात। बोर्ड में भी ये याद रखना, जब भी आप लोगों ने बीच में कोई एब्रीवेशन यूज करनी है, या तो वो कॉमन एब्रीवेशन हो, कॉमन एब्रीवेशन यहाँ पे कॉमन क्या है, ये सिर्फ इतना पीओ टू अंडरस्टैंडेबल है, सब अंडरस्टैंड कर सकते हैं, दिस इज वी आर टॉकिंग अबाउट द पार्शियल प्रेशर, बट ये चीज अपने से हमने बनाई, ठीक है। तो जो ऑलरेडी सेट एब्रीवेशन होती है वो आप ऐसे ही यूज कर सकते हो, पर जो खुद बनाते हो उसको एक बार लिख दिया करो, नहीं तो आपके नंबर कट जाएंगे, इंप्रेशन के नंबर कट जाएंगे। हाँ जी, सो दिस इज फिफ्थ पॉइंट हो गया हमारा, पार्शियल प्रेशर विद इन द लंग्स दैट डिक्रीजेस ऑफ द ऑक्सीजन गैस, व्हेन इट डिक्रीजेस दिस इज इन कंपैरिजन, एटमॉस्फेरिक बढ़ गया, जब इसका कम हो गया लंग्स का तो एटमॉस्फेरिक पार्शियल प्रेशर बढ़ गया, ज्यादा हो गया कंपैरेटिवली, ठीक है। अब इसके बाद लास्ट में क्या होगा, द एयर रिच इन ऑक्सीजन रशेस इन, ये अंदर एंटर हो जाएगी, एयर रिच इन ऑक्सीजन रशेस इन, जो एयर है विच इज रिच इन ऑक्सीजन, नेवर राइट ऑक्सीजन रशेस इन, वी आर नॉट हैविंग एनी फिल्टर्स इन द नोज दैट ओनली गिव्स अस ऑक्सीजन एंड ओनली टेक्स आउट कार्बन डाइऑक्साइड, वी आर नॉट हैविंग सच फिल्टर्स, है ना, वी आर हैविंग द फिल्टर्स फॉर द डस्ट, है ना, ये चीजों के फिल्टर्स है हमारे पास, लेकिन हमारे पास गैसेस का फिल्टर नहीं है, तो एयर ही इनहेल करते हैं हम, लेकिन वो एयर में ऑक्सीजन ज्यादा हो, क्यों ज्यादा होगा, क्योंकि प्रेशर ऑक्सीजन का ज्यादा था हमारी लंग्स के कंपेरिटिव, अगर हमारी लंग्स में कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा है जैसे, है ना, तो हवा की कार्बन डाइऑक्साइड हमारे अंदर नहीं जाएगी, समझे मेरी बात, मैंने क्या बोला, लंग्स के अंदर ऑक्सीजन कम था तो एयर में से, एयर इज अ मिक्सचर ऑफ गैसेस, है ना, तो एयर का जो ऑक्सीजन रिच कंपोनेंट है वो यहाँ आएगा, कार्बन डाइऑक्साइड साथ नहीं आई, क्यों नहीं आई, क्योंकि ऑलरेडी लंग्स में बहुत ज्यादा प्रेशर है, इट वॉज 40 मिलीमीटर, यस्टरडे वी टॉक्ड अबाउट, इन कंपैरिजन टू द एयर विच इज 0.03, तो लो से हाई तो आना ही नहीं है, तो कार्बन डाइऑक्साइड कभी नहीं एंटर करेगी हमारे में, सिर्फ ऑक्सीजन एंटर करेगी, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकले, ठीक है, दैट विच फिक्सेस दिस क्राइटेरिया, नहीं समझ आया फिर से, क्या नहीं समझ रहे, मैंने ये क्वेश्चन दिया आपको चैलेंज से कि कार्बन डाइऑक्साइड क्यों नहीं एकम्पनी करती है फॉर द इनहेल्ड एयर, वी ऑलवेज से दैट द एयर रिच इन ऑक्सीजन रशेस इन, बट एयर इज अ मिक्सचर ऑफ गैसेस, सो इट ऑल्सो कैरीज कार्बन डाइऑक्साइड, है ना, वी नेवर से दैट द एयर हैविंग कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन ऑल कम्स इन, वाई, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं आ सकती, क्यों नहीं आ सकती, क्योंकि बाहर एयर में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर बहुत कम है, इट इज 0.03 एटमोस्फेरिक प्रेशर ऑफ द कार्बन डाइऑक्साइड, इट इज 0.03 बाहर हमारी लंग्स के बाहर एयर में, ठीक है, अंदर हमारी लंग्स में कितना है, 40 मिलीमीटर एटमोस्फेरिक प्रेशर, ठीक है, अब अंदर 40 बाहर 0.03, तो किधर से किधर को जाएगा, अंदर से बाहर जाएगा ना, बाहर से अंदर तो आ ही नहीं सकता किसी भी हाल में, इट इज वेरी वेरी लेस, मतलब डिफरेंस इज फार बिग, हालांकि अब इसमें इतना बड़ा डिफरेंस नहीं है ऑक्सीजन में, बाहर है 159, अंदर है 104, उसका बहुत ज्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है, 159, अंदर 104, डिफरेंस कम है एज कंपेयर टू द कार्बन डाइऑक्साइड, तो कार्बन डाइऑक्साइड इन नो मीन्स कैन कम इन सन, है ना, नहीं आ सकती, हाँ अगर हम इनहेलेशन पर ही सिर्फ पॉल्यूटेड साइड पे रहें, पॉल्यूशन है, धुआं आ रहा है सामने वाली गाड़ी, जो गाड़ी खड़ी है तुम्हारे आगे रेड लाइट पे, पूरा धुआं तुम्हारे मुंह पे छोड़ रही है, तो तुम कार्बन सोर्सेज इनहेल करोगे, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, है ना, तब तुम वो इनहेल करोगे, क्योंकि वो वाली एयर बहुत ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड वाली, वो पॉल्यूटेड एयर में बहुत ज्यादा हो गया, आपकी लंग्स में थोड़ा रह गया, फिर आपके अंदर चले जाएंगे पॉल्यूटेड साइड्स पे, समझे, नॉट इन द नॉर्मल वे, नहीं, हाँ वो तो है ही, वो तो अंदर से प्रोड्यूस हो रही है ना, आई एम टॉकिंग अबाउट द कार्बन डाइऑक्साइड टू इनहेल इन, अंडर नॉर्मल कंडीशंस वी कांट इनहेल इन कार्बन डाइऑक्साइड, इट इज ओनली अंडर द पॉल्यूटेड साइट्स व्हेन वी आर इनहेलिंग, व्हेन द प्रेशर ऑफ एयर इंक्रीजेस देन अवर लंग्स, सिर्फ ये एक चेन है, ये वाला एक जो आपका रिएक्शन टाइप जो भी लिखा मैंने रिप्रेजेंटेशन,
सिर्फ ये डिसाइड करेगा कि किधर से किधर को गैस जाए, ठीक है। हाँ जी, क्लियर हो गया ये पॉइंट। सो एयर रिच इन ऑक्सीजन लिखनी है हमेशा, कल्ली ऑक्सीजन कभी नहीं लिखनी, पर एयर में भी कार्बन डाइऑक्साइड नहीं आ सकती अंडर नॉर्मल सर्कमस्टांसेस। डन? नहीं आएगी ना, अंदर है, हाँ यहाँ पे है, यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड भी है, लेकिन क्योंकि हम इनहेलेशन की बात कर रहे हैं इसलिए मैंने कार्बन डाइऑक्साइड को नहीं छुआ, मैं सिर्फ ऑक्सीजन की बात कर रही हूँ, सिर्फ ऑक्सीजन का ही पार्शियल प्रेशर कंपेयर किया, ऑक्सीजन की ही बात करी हमने सारी, ठीक है। डन। नाउ फॉर एक्सपिरेशन एंड एक्सहेलेशन, डायग्राम में यही वाले मैं बना रही हूँ आपका, अगर टॉपिक आता है कलर इनहेलेशन तो आप एक ही डायग्राम बनाएंगे ऑब्वियसली, और अगर आपका कलर क्वेश्चन आता है एक्सपिरेशन का तो भी आप एक ही डायग्राम बनाएंगे। एक्सहेलेशन ऑल्सो कॉल्ड एज एक्सपिरेशन। नाउ दिस इज द टोटल रिवर्स ऑपोजिट, इट्स अ टोटल ऑपोजिट फिनोमिना दैट ऑफ इनहेलेशन, पूरा ऑपोजिट कर देना है, पॉइंट सेम रखने हमने, पहले डायग्राम में देख लो। अब क्या है, हमने इनहेल कर लिया एक बार, सांस अंदर लिया, नाउ वी आर टू एक्सहेल आउट, है ना। जब आपने सांस अंदर ली थी तो आपका ये लंग जो है विड्थ वाइज यहाँ पहुंच चुका है डॉटेड पे, है ना। अब क्या होगा, जब एक्सहेलेशन देना है तो कैविटी स्मॉल करना पड़ेगा, ऑब्वियस है, चेस्ट कैविटी यहाँ इंक्रीज किया था, अब हमें डिक्रीज करना पड़ेगा, है ना। बट डिक्रीज कैसे करना है, अब ये तो हमारा एक नॉर्मल, ये वाली जगह है, ये नॉर्मल है, लाइन दिख रहा है, इसके बाद एक्सपेंशन हुआ तो यहाँ पहुंच गए। जब अब इसमें रिलैक्सेशन आएगा, रिलैक्सेशन मतलब अभी ये सिकुड़ जाएगा, छोटा होगा, कैविटी इसका छोटा करना है, तो कैसे होगा, ये तो इसका एक्सपेंडेड जगह थी, यहाँ नॉर्मल है, नॉर्मल से अंदर आ जाएगा तो इसका, नॉर्मल से भी अंदर आएगा तो इसका चेस्ट कैविटी डिक्रीज करेगा, नॉर्मल तक नहीं जाएगा, नॉर्मल से भी अंदर आ जाएगा, समझ गए। ऐसे ही डायफ्रेम है, डायफ्रेम यहाँ पहुंचा था इनहेलेशन के टाइम, है ना, अब ये डायफ्रेम जो है ये पहुंच जाएगा और भी ऊपर डोम शेप में ऐसे एक्सहेलेशन के टाइम, ठीक है, पूरी तरह से रिलैक्स्ड है और ये और ऊपर की तरफ राइज अप कर जाएगा। नाउ फॉर एक्सहेलेशन एरोज विल बी टुवर्ड्स अपसाइड। अब आपने जो डायग्राम बनाया है अगर आप एक ही में कंटिन्यू कर रहे हो तो आप डिफरेंट पेन से कर लो बच्चे, उससे क्या होगा आपको याद रहेगा कि मैंने एक्सहेलेशन के कौन से कलर से बनाया और इनहेलेशन का कौन से कलर से चेंजेस हो गई, ठीक है। उसी में बनाना है उसमें बना लो, अलग बनाना है तो बेटर है, अलग बना लो तो ज्यादा बढ़िया है, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ, डायफ्रेम एक्सपेंडेड से नॉर्मल, नॉर्मल से भी ऊपर चला गया तो हम कहेंगे कि कैविटी छोटी हो रही, ठीक है, कंट्रैक्शन सॉरी जो रिलैक्सेशन आ रहा है तो इस सेंस में आ रहा है, समझ आया, ठीक है। ऐसे ही हमारी अब ये जो रिबकेज यहाँ पे थी तो ये रिबकेज यानी कि अब लंग वॉल जो है वो अंदर आ गई, कैविटी छोटी हो जाएगी सारी तरफ से, यहाँ से भी ऐसे भी बॉक्स छोटा हो गया, है ना, चेस्ट कैविटी छोटा हो गया, ठीक है। नाउ द एरोज आर टुवर्ड्स इनसाइड, दैट इज दिस विल बी एक्सहेल्ड आउट। जैसे आपको बैलून से अगर एयर निकालनी है तो हम क्या करेंगे, उसको फास्ट प्रोसेस करना है तो हम उसको खुद भी प्रेस कर देते हैं, है ना, कैविटी जितना छोटा होता रहेगा एयर बाहर जाता जाएगा, वही चीज यहाँ पे, ठीक है। सो एक्सहेलेशन के लिए दिस येलो लाइंस एंड येलो एरोस, ओके डन, ठीक है। अब यहाँ पे हमने सब कुछ उल्टा कर देना है, डायफ्रेम लोअर्स डाउन है तो यहाँ पे क्या होगा, लिफ्ट्स अप, लोअर्स डाउन की जगह लिफ्टेड अप आ गया, ठीक है, डायफ्रेम लिफ्टेड अप, कॉन्ट्रैक्टेड की जगह रिलैक्स्ड, समझ आ रहा है, साथ साथ पॉइंट समझी जाओ, हाँ जी, ठीक है, डन। नेक्स्ट इज इंटरकोस्टल मसल्स ऑल्सो कंट्रैक्ट्स और स्ट्रेचेस, स्ट्रेचेस की जगह क्या लिखेंगे, रिलैक्सेस, ये भी रिलैक्स हो गई, अंदर आ गई, है ना। रिब केज लिफ्ट अप हुआ था पहले, अब क्या होगा, लोअर्स डाउन, अंदर आ रहा है ये भी, पहले आपने ये वाला पॉइंट लिखना है, सेकंड फिर थर्ड वो लिखना, रिब केज इज लोअरिंग डाउन, रिब केज लोअर्स डाउन, चेस्ट कैविटी डिक्रीजेस, नॉट इंक्रीजेस नाउ, इट डिक्रीजेस,
chest cavity decreases. ठीक है. नेक्स्ट इज लेंथवाइज एंड एज वेल एज द विड्थवाइज पूरा. नाउ हेयर वी आर नॉट टू टॉक अबाउट द ऑक्सीजन पार्शियल प्रेशर. किसकी बात करेंगे? कार्बन डाइऑक्साइड की. अब वही वाली केस जब मैंने बोला था कि एक छोटा बिलून है और एक बड़ा है. अब मेरे पास क्या है, एक इतना साइज का बिलून था, जितना एयर मैंने मेजर करके इसमें डाला उतना ही एयर मैंने उससे भी छोटे स्मॉल बिलून में डाल दी. वो डल ही नहीं पाएगी, फट जाएगी, है ना. वो बिलून पहले ही फट जाएगा. क्यों? क्योंकि उसके अंदर ऑलरेडी पहले ही हाफ एयर ने इतना प्रेशर क्रिएट कर दिया था. नाउ इट विल बर्स्ट, राइट. कैविटी जितनी छोटी होती जाएगी प्रेशर उतनी ही गैस का ज्यादा पड़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा. सो पार्शियल प्रेशर कार्बन डाइऑक्साइड का लंग्स में इंक्रीज होगा क्योंकि कैविटी छोटी हो गई. समझ रहे हो बात? तो यहां डिक्रीजेस की जगह इंक्रीजेस, दिस विल बी इंक्रीज्ड. वी आर नॉट टू टॉक फॉर ऑक्सीजन पार्शियल प्रेशर नाउ. डन. नेक्स्ट, द पार्शियल प्रेशर ऑफ pulmonary partial pressure of carbon dioxide will be more or less as compared to the atmospheric partial pressure of carbon dioxide. batao more, hai na. ab pulmonary pressure yahan pe carbon dioxide ka zyada ho jayega, hai na. theek hai, pulmonary pressure zyada ho gaya. idhar bhi hamara jo pulmonary pressure hai carbon dioxide ka zyada ho gaya, yahan pe bhi zyada ho gaya. done. एयर रिच इन कार्बन डाइऑक्साइड रशेस आउट. ठीक है जी. एयर रशेस आउट रिच इन कार्बन डाइऑक्साइड. डन. समझ आ गया? हाँ जी, हाँ जी बेटा, हो गया क्लियर? सो कोई डाउट्स है तो पूछ लो मेरे से अभी.